शिव कहाँ करूँ तप जप जप नाम, मैं भक्त पड़ा हूँ फिर भी हूँ बदनाम। मैं लंकेश बाकी सब शेष, मुझ में ही द्वेष सुन लो जरा। बटी नाक बहन की तो रोश तो आएगा, ताकत इतनी तो जोश तो आएगा। लेके सीता को उड़ा मैं, जाके लंका से जुड़ा मैं, किसी के रोकने टोकने से पीछे ना मुड़ा मैं। क्योंकि मैं तो जानता था मानता था राम भगवान है, सार है ये तो विष्णु का अवतार है। परवाह नहीं है मुझे दुनिया की बातों से, मोक्ष मिलेगा मुझे मर के उन हाथों से।